बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। ये भाई कमेंट्स के अंदर पूछ रहे थे कि दोस्त हमारे कि ये पंजे के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि आवाज़ करती है और रिपेयर करना पड़ता है। तो दोस्तों इसके अंदर सिर्फ ये दो बोल्ट होते हैं, आप ये देख सकते हैं। एक ये बोल्ट होता है और इसके अंदर ये पिन लगी होती है। जो बोल्ट है ये पिन है एक, और इस साइड पे इसकी चूड़ियाँ होती हैं, आप ये देख सकते हैं। और ये जो है अभी इस टाइम पे ये जो है इसकी वेल्डिंग है, देखिए टूट गई है। तो जैसे लोड पड़ता है तो ये पिन जो है दोस्तों ये आवाज़ करेगी। तो इसके अंदर जो है वो प्ले आ जाती है ऊपर नीचे की। ये मेरे चैनल पे एक वीडियो पहले भी मौजूद है। तो अब जो है हम इसको एक वेल्डिंग का स्पॉट यहाँ पे लगवाएंगे, टांका इस साइड पे और एक इस साइड पे। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि हमने यहाँ से इसको भी वेल्डिंग करा दी है, स्पॉट लगवा दी है। और इसको भी देखें यहाँ से ये वेल्डिंग करा दी है, स्पॉट लगा दी है। इसको भी करा दिया है दोनों को, और इस साइड से भी करा दिया है। तो अब इंशाल्लाह इसकी जो पंजे की आवाज़ है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। टेबट एडजस्ट कर दें, टेबट सेट कर दें और इंशाल्लाह आवाज़ बिल्कुल बाइक जो है अपनी वो साउंड में आ जाए। मिलते एक नई वीडियो में, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।